विद्या भारती की ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत। कक्षा द्वितीय, विषय हिंदी, प्रकरण प्राणियों की आवाज़। कौन कौन से प्राणी किस तरह की आवाज़ में बोलते हैं, इसके बारे में आज हम जानेंगे। इससे पीछे वाले अध्याय में हमने चित्रों को देख करके उनकी पहचान की थी। आज हम, जैसे ये चित्र दिखाई दे रहा है, सभी भैया बहन ध्यान से देखेंगे। यह चित्र किसका है? मोर का। किसका? मोर का। मोर कैसी आवाज करता है? सब भी जैसे ही बादल, वर्षा ऋतु आने वाली होती है, आकाश में बादल होते हैं, तो मोर प्यू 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 की आवाज करता है। तो मोर की आवाज पीहू पीहू की आवाज आती है। यह जो चित्र दिखाया गया है, यह चित्र तोता, यह चित्र तोते का है। और तोता आकाश में उड़ता है, पेड़ पर बैठते ही मिट्टू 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 इस प्रकार की आवाज करता है, जो कि सबको सुरीली भी लगती है। यह चित्र देखेंगे हम, यह कौवा का चित्र है। किसका? कौवा। और कौवा जैसे ही हमारे मुंडेर पर बैठ करके बोलता है, काव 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 काव, इस प्रकार की वह आवाज करता है, जो कि हमें बड़ी कर्कश लगती है। कौवा किसी को भी प्रिय नहीं लगता है। यह जो चित्र है, यह चिड़िया, किसका है? चिड़िया का चित्र है। और चिड़िया जब प्रातः काल की वेला में चहचहाती है, तो हम देखते हैं ची ची ची, इस प्रकार की आवाज करती रहती है। ची ची की आवाज करती रहती है। यह चित्र वर्षा ऋतु में हमने देखा है कि मेंढक जो है वर्षा ऋतु में इधर उधर घूमते हुए सब जगह मिलते हैं। तो मेंढक एक जगह से दूसरी जगह छलांग लगाता है, उछलता है। तो मेंढक पानी, जैसे ये बारिश होती है बरसात में, तो वह टर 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 की आवाज करता है। तो मेंढक टर की आवाज करता है। चूहा आप सभी ने देखा है, हमारे घरों में चूहे जो होते हैं, अनाज रखा जाता है, उसके आसपास घूमते रहते हैं और उसको काट देते हैं। यह चूहे का चित्र है। किसका? चूहे का। और चूहा जो है वह बोलता कैसे है? चू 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 चू, इस प्रकार की आवाज निकालता है। यह जो चित्र है, यह है कबूतर का चित्र है। किसका? कबूतर का। कबूतर मुंडेर पर बैठे बैठे गुटर गुं गुटर गुं गुटर गुं गुटर गुं, इस प्रकार की आवाज करते रहते हैं। आपको यह चित्र जो दिखाया जा रहा है, यह चित्र किसका है? कोई भी, सभी भैया बहन जानते हैं, जानते हैं ना? किसका है? बिल्ली का। किसका?
बिल्ली का। और बिल्ली जैसे अपने घर पे दूध दही रखा होता है तो उनको खाने के लिए दौड़ती है, तो आवाज करती रहती है म्याऊं म्याऊं म्याऊं। इस प्रकार की आवाजें बिल्ली की आती है। यह बिल्ली की आवाज है। उसके बाद यह किसका चित्र है? कोयल का। किसका चित्र है? कोयल का। और कोयल जैसे ही हम देखते हैं वर्षा ऋतु प्रारंभ होने वाली होती है, उस समय कोयल बड़ी सुरीली बोली में बोलती है जो कि सबको मन को मोहक लगती है। जैसे ही कोयल बोलती है तो उसकी आवाज को हम सुनने के लिए तैयार होते हैं। कू कू कू, इस प्रकार की तो कूहू कूहू की आवाज जो है वह कोयल बोलती है। इस प्रकार देखा हमने कि सभी प्रकार के जो प्राणी हैं वो अलग अलग आवाज करते हैं। हमने इन चित्रों की सहायता से देखा कि जो भी प्राणी थे वह सभी अलग अलग प्रकार की आवाजें करते हैं। कुछ आवाजें ऐसी होती है जो हमारे कानों को बहुत प्रिय लगती है, मधुर लगती है। कुछ आवाजें ऐसी होती है जो कि हमें बड़ी कठोर लगती है, कड़वी लगती है। तो हमें अपने आज का कार्य यह है कि इन तो जो प्राणी हैं इन सभी प्राणियों के नाम लिख करके ये कैसे कैसे बोलते हैं उस बात को हमें लिखेंगे। अपनी कॉपी में लिखने का इनका अभ्यास करेंगे और इनकी बोली को भी हम बोलने का अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।